सच न्यूज, आईना सच का, सिर्फ सच से करवाए रूबरू। सच न्यूज, आईना सच का। घाटी में ताज़ा बर्फबारी होने के कारण चारों ओर बर्फ की चादर बिछ गई। बानिहाल एरिया में भारी बर्फबारी होने से राष्ट्रीय राजमार्ग को भी यातायात के लिए बंद कर दिया गया। वहीं सड़कों पे से बर्फ को हटाने का काम भी जारी है। कश्मीर में लोग इस बार की बर्फबारी से काफ़ी खुश नज़र आ रहे हैं, क्योंकि 2 महीने से कश्मीर में खुश्कसाली के बाद ये बर्फबारी हो रही है। सबसे पहले, सबसे सटीक, देखते रहिए सच न्यूज, आईना सच का।